बदलते मौसम की वजह से सर्दियों का मौसम में छोटे बच्चों को खांसी जुकाम होना बहुत तकलीफ देता है। ये बहुत परेशानी का बात है। तो बच्चों का इस दिक्कत से बचाने के लिए सबसे अच्छा घरेलू उपाय, तो घरेलू उपाय आप अपना के बच्चों का जो ये सर्दी खांसी जुकाम से आप बचा सकते हैं। तो आइए आज हम आपके कुछ घरेलू उपाय करके दिखाऊंगा, जिसका मदद से आप बच्चा का जो कफ एंड कोल्ड को दूर करने के लिए मदद कर सकता है। तो ये तरीका हम लोग 1 महीना से 5 साल तक बच्चों के लिए बना रहा है। ये कम्प्लीटली नेचुरल उपाय है, बच्चों का ऊपर में कुछ साइड इफेक्ट नहीं पकाएगा। तो पहले हम 1 महीना से 6 महीना तक बच्चों के लिए ये तरीका बनाएंगे। तो इसलिए आप सेहत को लेना चाहिए। जिस बच्चों का सांस में तकलीफ होता है और सर्दी खांसी जुकाम में तकलीफ है, उस बच्चों को सेहत से थोड़ा सा सुबह शाम में 2 बार चटा देना है। इसको कुछ दिन करने से उसका सांस का तकलीफ और सर्दी खांसी ठीक हो जाएगा। तो उसके बाद ये तरीका हम लोग 6 महीना से 3 साल तक बच्चों के लिए बना रहा है। तो पहले आप शहद से हाफ चम्मच ले लीजिए। उसके बाद आप दालचीनी को लेना चाहिए। इसको सेवन करने से हृदय के लिए बहुत अच्छा है। ये भी सांस संबंधी रोग को ठीक करने के लिए मदद कर सकेगा। ये भी लड़कियों का पीरियड का पेन को ठीक करने के लिए मददगार है। शरीर का सभी प्रकार दर्द से ठीक करने के लिए आप लोग मदद कर सके। तो दालचीनी पाउडर से चुटकी भर लेके वो शहद में डाल दीजिए। वो दोनों को अच्छा तरह से मिक्स कर दीजिए। तो दालचीनी और शहद का मिश्रण छोटा बच्चा का जो सर्दी जुकाम को ठीक करने के लिए मददगार होगा। तो इसको आप जिस बच्चा का जो सर्दी जुकाम और बलगम वाली खांसी उसको ठीक करने के लिए उसको सुबह शाम में 2 बार उसको चटाना चाहिए। तो ये तरीका हम लोग 6 महीना से 3 साल तक बच्चों के लिए बना रहा है। तो इसको कुछ दिन उपयोग करके वो बच्चा का जो सर्दी जुकाम से वो राहत पा सकेंगे। तो हम लोग तीसरा तरीका करके बनाएंगे। तो इसलिए पहले शहद को 1 चम्मच लेना चाहिए। तो शहद में ऐसा जैविक तत्व पाया जाता है जो सर्दी खांसी जुकाम को ठीक करने के लिए मदद कर सकेगा। तो शहद से 1 चम्मच लेके एक बाउल में डाल दीजिए। सर्दियों का मौसम ऐसा मौसम है, हर बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम हो सकता है। तो आप ये हमारा जो तरीका है इसको अपनाइए, बच्चों का सभी प्रकार का जो खांसी जुकाम से राहत देगा। तो उसके बाद आप सेंट को लेना चाहिए। ये सूखा वाला अदरक है, इसमें एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाया जाता है। ये आपका जो सर्दी जुकाम से राहत देने के लिए मदद कर सकेगा। तो उसको थोड़ा सा पाउडर बना दीजिए। तो उससे चुटकी भर सेंट लेके वो शहद में डाल दीजिए। वो दोनों को अच्छा तरह से मिक्स कर दीजिए। ये मिश्रण को आप 3 साल से 5 साल तक बच्चों को देना चाहिए। तो ये मिश्रण को सुबह शाम में खाली पेट में खाना चाहिए। तो याद रखिए ये तीसरा तरीका 3 साल से 5 साल तक बच्चों के लिए। तो ये तीनों तरीका को आप अपनाइए। तो ये तीनों तरीका बच्चों का सर्दी खांसी और जुकाम वाली खांसी को ठीक करने के लिए मदद कर सकेगा। तो ये तरीका को आप अपनाइए, बच्चों का जो सर्दी जुकाम से राहत देने के लिए ये मदद कर सकेगा। तो ये कम्प्लीटली नेचुरल तरीका है, बच्चों का ऊपर में कुछ साइड इफेक्ट नहीं पकाएगा। आप ये तीनों तरीका को घर पर बनाइए, बच्चों का जो सर्दी खांसी जुकाम को दूर रखिए। तो आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मेरा वीडियो को आप लोगों को अच्छा लगेगा तो एक कमेंट भी दीजिए।